हेलो दोस्तों, कल एलजी की तरफ से जो पार्टी मिला था उस तो फटाफट हम लोग अपना दुकान बंद करके चले जाते हैं पार्टी में। और यहाँ हमें सबसे पहले मिलता है केक, समोसा और उसके साथ एक रस मलाई। इतना खाने के बाद हमें मिलता है कोल्ड ड्रिंक। सब एक गिलास पीते हैं पर बाबा निराला 3 गिलास मार दिए। उसके बाद बोले अब मज़ा आया। उसके बाद इन्हें बहुत तेज़ भूख लगी थी तो इन्हें खाली प्लेट देकर बैठा दिया जाता है और ये मासूम भरी निगाहों से खाने का इंतज़ार कर रहे हैं। फिर चावल देकर 5 मिनट और वेट करवाया जाता है। फिर इन भाई साहब को दिया जाता है चिकन का लेग पीस। वाह क्या मुस्कुराहट है। जैसे मुंह में लिया हो आज ही। ठीक है, इतना खाए कि इनों की ज़रूरत पड़ गई। बाकी तो आप समझ ही सकते हैं। मिलते हैं नेक्स्ट व्लॉग में।